हुसैन, मुझे ये बता, कायनात कितनी बड़ी है? यही कोई 4 फुट 9 इंच। है? वो कैसे? क्योंकि वो मेरे पड़ोस में रहती है। टफ्फर इंसान, तेरी जुबान में ना 6 फुट की है। मैं उस कायनात की नहीं, तख्लीक कायनात की बात कर रही हूँ। चलो मेरी जुबान तो 6 फुट की है, लेकिन आजकल की लड़कियां 4-4 फुट की डोरेमोन वो नजर नहीं आती। उनका तो मुझे नहीं पता बेटा, लेकिन तुम जैसे लड़के जो आजकल के इतने सूखे सूखे पतले पतले टांटड़े से है ना, बंदा 10-12 को जोड़ के ना जैसे झाड़ू जरूर बना सकता है। अपना मुंह देखा है आपने? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत प्यारे, बिल्कुल गुलाब की तरह। रावल आप शायद मिसाल देने पे होगी, आपसे बोल कहाँ आपका मोर, कहाँ गुलाब का फूल। तुझसे से इंसान को जब तक धोखा नहीं मिलेगा ना, तब तक तू सुधरेगा नहीं। आपकी सोच रावल आप धोखा मिला जब प्यार में जिंदगी में उदासी छा गई। सोचा था छोड़ देंगे इस राह को, कम बख्त मोहल्ले में दूसरी आ गई।